الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين وقال النبي صلى الله عليه وسلم الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت पिछले दो हफ्तों से दुआ के बारे में बयान चल रहा था, दुआ की अहमियत। आज भी इंशाअल्लाह इसी बयान की तकमील की कोशिश करूंगा। दुआ है अल्लाह ताला सही तरह से बात कहने की, सुनने की, समझने की और अमल की तौफीक अता फरमाए। وقال ربكم ادعوني استجب لكم تمہارے رب نے تم سے کہا ہے کہ مجھے پکارو, مجھ سے مانگو, استجب لكم میں تمہاری پکار کو قبول کروں گا۔ اس سے معلوم ہوا کہ اللہ یہ چاہتے ہیں کہ لوگ مجھ سے مانگیں۔ ان الذين يستكبرون عن عبادتي وہ لوگ جو میری عبادت میں تکبر کرتے ہیں, سیدخلون جہنم داخرین, ان قریب جہنم میں ذلیل ہو کر داخل ہوں گے۔ یہاں عبادت سے مراد دعا ہے, پہلے دعا کا تذکرہ ہے۔ اس لیے بتایا کہ جو لوگ مجھ سے مانگنے میں تکبر کرتے ہیں, تکبر کا مطلب وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں اللہ سے مانگنے کی ضرورت نہیں۔ آج بہت سے لوگ دعا کی طرف نہیں آتے, اس کی وجہ یہ کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں ضرورت نہیں ہے۔ بعض دفعہ زبان سے کہتے ہیں, بعض دفعہ دل میں یہ بات ہوتی ہے, کیا ضرورت ہے؟ آپ نے کاروبار میں پیسہ لگایا, آپ کے پاس تجربہ بھی ہے, تو اب آپ کو دعا مانگنے کی کیا ضرورت؟ بھائی پیسہ کاروبار کے لیے, پیسہ چاہیے, ایکسپیرینس چاہیے, تجربہ چاہیے, محنت چاہیے۔ تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ تینوں چیزیں میرے پاس ہیں, اب مجھے اللہ سے مانگنے کی کیا ضرورت؟ اور اگر مانگتا بھی ہے تو ایک فارمیلٹی پوری کرنے کے لیے, ایک ظاہری طور پر ایک تھوڑا سا چلو یہ آپشن بھی ہے, یہ بھی لگا لو۔ آپ کہتے ہیں کہ میں پرہیز کرتا ہوں, میں صحت کا خیال کرتا ہوں, میں ایکسرسائز کرتا ہوں, تو مجھے اللہ سے صحت مانگنے کی کیا ضرورت ہے؟ یہ ہے تکبر جس کو قرآن بیان کر رہا ہے۔ یہ کیا ہے؟ تکبر۔ آپ کہہ سکتے ہیں کہ میرے پاس سب کچھ ہے, مجھے کسی سے مانگنے کی ضرورت نہیں, کسی کا محتاج بننے کی ضرورت نہیں۔ اگر یہ بات مخلوق کے بارے میں ہو کہ میں اپنے جیسے انسانوں کا محتاج نہیں ہوں, تو اسے کہتے ہیں استغنا۔ طبیعت میں غنا ہے, یہ پسندیدہ چیز ہے۔
اللہ یہ چاہتے ہیں کہ انسان انسان کا محتاج نہ بنے. تبھی شریعت میں تجارت کو پسند کیا گیا ہے ملازمت کی نسبت. ملازمت نوکری کو کہتے ہیں, اس میں نوکر بننا پڑتا ہے. آفس دیر سے پہنچے, باس کی طرف سے ڈانٹ پڑے گی, پھر آپ یس سر, جی سر, نو سر, پلیز سر. اپنے باپ کا اتنا ادب نہیں ہوتا جتنا باس کا کرنا پڑ رہا ہے. تو یہ جو نوکری ہے, جی حضوری ہے, جائز ہے یہ بھی, اس کے بغیر آپ کو سیلری نہیں ملے گی, مگر اللہ یہ چاہتے ہیں کہ یہ صرف میرے لیے ہو. نوکر کس کا ہو؟ میرا, صرف میرا. مجبوری ہے, ملازمت بھی کرنی پڑتی ہے, نوکری بھی کرنی پڑتی ہے, آپ لوگ جاب چھوڑ نہ دیں گے, لیکن اگر تجارت کا موقع ملتا ہے کسی کو تو تجارت کو فوقیت دے. وہ سمجھ میں آ رہی ہے بات, لوگوں کا باس بن جائے. تاجر خود باس بنتا ہے, ملازمین کو جھاڑ پلاتا ہے صبح صبح, اوئے یہ کام تم نے صحیح نہیں کیا. خود کس کی غلامی کرتا ہے؟ اللہ کی. تو اللہ یہ چاہتے ہیں کہ انسان انسان کا محتاج نہ بنے, لیکن اتنا تکبر نہ ہو کہ میری احتیاج سے بھی باہر نکل جائے, کیونکہ اللہ سے تو کوئی باہر نکل ہی نہیں سکتا اللہ کی طاقت اور قوت سے. ان الذین یستکبرون عن عبادتی, جو لوگ میری عبادت سے یعنی دعا سے تکبر کرتے ہیں, اپنے آپ کو بڑا سمجھتے ہیں, وہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں دعا مانگنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ جرم, اس کی دنیا میں نحوست تو الگ ہے لیکن آخرت میں اس کی نحوست دہکتی ہوئی آگ ہے. اس لیے کہ یہ نظریے کی خرابی کی دلیل ہے. آسمان سے اللہ پانی نہ برسائے کوئی کھلا سکتا ہے ہمیں؟ زمین سے دانے اور گھٹلی کو پھاڑ کے تناور درخت نہ بنائے کچھ ہو سکتا ہے؟ پھر وہ چاہے کامیابی کے سارے اسباب میں ناکامی کو پیدا کر دے, اور ناکامی کے سارے اسباب ہو مگر کامیاب کر کے دکھا دے. کتنے لوگ ہیں کچھ بھی نہیں کرتے پھر بھی بہت کچھ کر لیتے ہیں, اور کتنے ہیں بہت کچھ کر کے بھی کچھ بھی نہیں کر پاتے ہیں. کتنے ہیں بد پرہیزی کر کے بھی 100 سال 120 سال کی عمریں نکال لیتے ہیں, اور کتنے حفظان صحت کے اصولوں پہ عمل کرتے کرتے بھی جوانی میں مر جاتے ہیں. دعا کا حکم اس لیے ہے کہ ہمارے بس میں اسباب ہیں, وسائل ہیں, ذرائع ہیں, ان ذرائع اور اسباب کو استعمال کر کر منزل تک پہنچ جانا یہ انسان کے بس میں نہیں ہے جب تک اللہ کی مدد شامل نہ ہو. اللہ کی مدد جب تک شامل نہیں ہوگی نتیجہ زیرو نکلے گا. آپ کہہ سکتے ہیں کہ بہت سے لوگ دعا نہیں مانگتے مگر منزل تک پہنچ جاتے ہیں, دعا نہیں مانگتے مگر منزل تک پہنچ جاتے ہیں. اس کا جواب بڑا آسان ہے. اللہ نے یہ نہیں کہا کہ جو مجھ سے دعا نہیں مانگے گا منزل تک نہیں پہنچے گا, یہ نہیں کہا. بلکہ کیا وعید سنائی؟ آخرت کی وعید, کہ آخرت میں جہنم میں داخل کروں گا. باقی بعض دفعہ دعا مانگے بغیر بھی منزل تک پہنچ جاتا ہے, لیکن پہنچاتا اسے کون ہے؟ اللہ. مگر اللہ اسے جس منزل تک پہنچاتے ہیں وہ حقیقی منزل نہیں ہوتی, وہ عارضی منزل ہے. دنیا کی منزل. اور یاد رکھو جب کوئی آپ کو دشمن بن کے کچھ فوائد دے گا, ہوگا وہ آپ کا دشمن, تو ان فائدوں میں اس نے نقصان, بہت سا نقصان مضمر ہوگا ان فائدوں میں. اس کی مثال میں آپ کو دیتا ہوں کہ ایک لڈو وہ ہے جو آپ کا دوست آپ کو کھلائے,
मिठाई खिला रहे हैं आपको, रसगुल्ला खिला रहे हैं, और एक आपका जानी दुश्मन है, वो जब आपको मिठाई खिलाएगा तो मजा तो उसमें मिठाई वाला ही होगा क्योंकि है मिठाई, लेकिन खाने के बाद आप डरते रहेंगे कि पता नहीं क्या मिलाया वो इसने। ये जो पोलियो के खतरों के बाज उलमा खिलाफ हैं, पोलियो के खतरों के, तो हमारी तो इसमें कोई तहकीक नहीं है कि इसमें कोई जरासीम है या नहीं, ये तो डॉक्टरों का काम है, लेकिन वो उलमा को यही डर लगता है कि ये जो पोलियो के खतरे हमें पिलाने वाली कौमें हैं, जो घर घर घुस के गन प्वाइंट पे पोलियो पिला रहे हैं, ये कौमें हमारी खैरख्वाह नहीं है, कहीं ऐसा ना हो कि इसके अंदर कुछ छुपाया हुआ हो इन्होंने। पोलियो से तो बचत हो रही है लेकिन और कुछ बीमारियां ना पैदा हो रही हैं, ये डर इसी वजह से है कि पिलाने वाले हमारे खैरख्वाह नहीं है। मैं कोई पोलियो को हराम नहीं कह रहा, कहीं आप समझे आपने पिलाना है आप 100 दफा पिलाएं, लेकिन बहरहाल एक थोड़ा सा खटका लगा होता है, थोड़ा सा कुछ खटका लगा होता है कि पिलाने में इतने हसास, इतने जज्बाती, आप किसी पोलियो वाले को बोले मैं अपने बच्चों को नहीं पिलाऊंगा तो जान छोड़ देगा आपकी? नहीं बोले, कहेगा आपके बच्चों से मुझे इतनी मोहब्बत है कि आपके बच्चे को हाथ पांव टेढ़े हो जाए मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता, मैं पिला के रहूंगा। घर में घुसेगा, धक्के दे के निकालोगे, पुलिस बुलवाएगा, नहीं हुआ तो फिर नंबर लिख के चला जाएगा, इस घर में नहीं पिलाया, यहां दहशतगर्द रहते हैं, ये किसी भी वक्त फट सकते हैं, ऐसा तसव्वुर खींच के जाएगा ना कि पोलियो की बीमारी से फिर आपको इतना खतरा नहीं होगा, पुलिस से और फौज से खतरा ज्यादा हो जाएगा, फौज कहीं उड़ा ना दे आपको दहशतगर्दों की लिस्ट में शामिल करके। तो ये जो इतने सेंसिटिव है ना, इससे बाज उलमा को जरा तहफुज होता है कि ये क्या गड़बड़ है, कुछ गड़बड़ ना हो इसमें। खैर मुमकिन है ना हो, मुझे नहीं पता, ये कहीं मैं इस बारे में कोई जिम्मेदारी नहीं लेता कि गड़बड़ है या नहीं है, क्योंकि ये मेरा टॉपिक नहीं है, ये डॉक्टरों का काम है, डॉक्टर से पूछे ये पोलियो के खतरे में बीमारी है या नहीं है, वो जो कहे उस पर अमल करें, लेकिन डॉक्टर से ये पूछे कि आपकी अपनी तहकीक भी है या नहीं है, ये जरूर पूछ लिया करें डॉक्टर से कि आप जो कह रहे हैं कि इसमें बीमारियां नहीं है तो आपने लेबोरेटरी में इसको टेस्ट किया है? अगर वो कहे नहीं किया तो फिर आप कहें कि मौलवी साहब भी यही कह रहे थे कि मैंने तहकीक नहीं की लिहाजा मुझे नहीं पता क्या है, तो आपकी भी जब तहकीक नहीं है तो इसमें आप और मौलवी साहब बराबर हैं, लिहाजा जो मुहक्किक डॉक्टर है ना, मुहक्किक जिनकी अपनी रिसर्च है, उनसे तहकीक करें, वो अगर कहते हैं कि कुछ भी नहीं है तो आप इस्तेमाल करें, और वो अगर आपको डरा दें तो फिर आप कहेंगे भाई डॉक्टर जब कह रहा है तो मैं क्यों करूं इस पर अमल। समझ में आ रही है बात? उसमें अगर कुछ हो भी गया तो मौलवी साहब को जिम्मेदार नहीं ठहराएंगे आप, डॉक्टर साहब को पकड़ेंगे। अब ये पोलियो का मसला लोगों ने मौलवी साहिबान पे डाल दिया है, अब अगर नहीं पिलाया और किसी बच्चे को कोई खुदा न खौफ से टेढ़ा मेढ़ा हो गया तो मौलवी साहब आपने टेढ़ा किया है इसको, आपने बोला था नहीं पिलाओ इसको पोलियो हो गया, इसलिए भाई हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं। समझ में आ रही है बात? बाकी हमारा अपना क्या अमल है, जाती अमल क्या है? ये कि अल्हम्दुलिल्लाह फितरत ने किसी चीज को नाकिस पैदा नहीं किया। अहसना कुल्ल शैइन खल्कहू थुम्मा हदा, अल्लाह फरमाते हमने हर चीज को बेहतरीन अंदाज से बनाया, पैदा किया, फिर उसको फितरत के रास्ते पे चला दिया। हमारा अपना जाती नजरिया ये है कि बच्चे को कोई बीमारी हो तो डॉक्टर के पास लेके जाएं, नहीं है तो आराम से उसको घर में रखें, रोटी खिलाएं, दूध पिलाएं, फिटफाट हो जाएगा। समझ रहे बात? कोई नहीं समझ रहे। फिर भी अगर अल्लाह ना करे कोई बीमारी आ जाए तो तकदीर का हिस्सा समझ के सब्र करें। अलबत्ता किसी बीमारी की वबा फैली हुई है उसके इलाज की फिक्र करनी चाहिए इंसान को, वबा फैल गई। किसी बीमारी की वबा नहीं है तो फिर याद रखो बीमारियां लामहदूद हैं, लामहदूद हैं। किस किस के टीके ठोकोगे, किस किस के कतरे पिलाओगे, और मौत का खतरा सिर्फ बीमारियों से नहीं होता, बीमारियों की निस्बत और बहुत सारे असबाब हैं जो मौत का जरिया बनते हैं, उनसे बचना भी मुमकिन नहीं है।
सुबह बच्चों को जब स्कूल की वैन में बिठाते हैं तो कितनी तेजी से वो वैन जाती है, कितने हादसा हो चुके हैं। समझ में आ रही है बात, पोलियो से मुब्तला होने का इतना खतरा नहीं है जितना सुबह बच्चों के एक्सीडेंट का खतरा होता है, मगर वो रिस्क लेते हैं। क्यों? इसलिए कि ज्यादातर बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह बच रहे हैं, हजार में एक एक्सीडेंट का शिकार होता है, हजार में एक, तो रिस्क ले लेते हैं। चलो 9,999% चांस ये है कि बच जाएगा। अब बच्चे की तालीम को दांव पे नहीं लगाया जाता इस खतरे की वजह से। नहीं यारी मेरा ख्याल है बात, मौलवी साहब जो बात करते हैं ना, याद रखो उसकी लॉजिक होती है, हवाई बातें नहीं करते। तो वो खतरा क्यों लेते हैं? बच्चे का इम्कान तो होता है ना, अल्लाह ना करे एक्सीडेंट का इम्कान होता ही नहीं होता, लेकिन अभी इस मामूली से इम्कान की बुनियाद पे बच्चे को स्कूल भेजना ही छोड़ दें, ऐसा थोड़ी होता। लिहाजा यहां अल्लाह पे तवक्कुल किया जाता है, एतमाद किया जाता है कि भाई बच्चे को पढ़ाना तो है, बचाने वाला कौन है? अल्लाह। तो इसी तरह इतने टीके ठुक रहे हैं बच्चे के पैदा होते ही फार्मी मुर्गी की तरह। जैसे फार्मी चूजे में और देसी चूजे में क्या फर्क होता है आपको नहीं पता? ये फर्क नहीं होता कि फार्मी मुर्गी सफेद होती है और देसी मुर्गियां रंगीन होती हैं, ये फर्क नहीं है। असल फर्क ये है कि फार्मी चूजा पैदा होते ही उसके टीके ठुकना शुरू हो जाते हैं, ठुक ठुक के वो बेचारा फैंसी बन जाता है। फैंसी मुर्गी लेकर आओ, सदर में मुर्गियां बिकती हैं, फैंसी बकरे भी आ रहे हैं, गुलाबी नस्ल का बकरा फैंसी। आपको पता है मुझे जानवर पालने का शौक है, मैंने अपने पिंजरे में वो जो बड़ा बकरी के लिए पिंजरा बनाया, एक साहब ने उसमें गुलाबी नस्ल के 2-3 फैंसी बकरे लाके छोड़ दिए, कहा कि मौली साहब आपके पास जगह है तो मेरे भी जानवर सिर्फ एक हफ्ते के लिए रख लें, और बकरा भी 1-1 80,000 और 1-1 लाख का बकरा, और हमारा जो बकरा था उसके सामने वो बेचारा गरीब मिस्कीन सा, लेकिन था देसी, रेवड़ से खरीदा था। ये जो रेवड़ वाले जा रहे होते हैं ना सुबह सुबह लेके कचरा खिलाते हैं इनको, सुबह लेके निकल जाते हैं, वो बकरे सारा दिन कचरों पे खाते हैं, उस कचरा खा के जो उनके जिस्म में जरासीम पैदा होते हैं उसकी कोई वैक्सीनेशन का इंतजाम नहीं है, उससे हमने खरीद लिया। और उन्होंने 4-5 बकरे बड़े खानदानी किस्म के लाके रखे, बकरों का जो खानदान बकरों के हिसाब से होता है, गुलाबी नस्ल के 80-80,000 के, 1-1 लाख के। सुबह उठ के रोज देख रहे हैं एक बकरा लेटा हुआ है जमीन पे, उनका उसको 10 लगे हुए हैं, मोशन लगे हुए हैं बीमारी, और वो रोजाना वैक्सीनेशन के ना टीके लेके खड़े हुए, आज ये वाला लगना है इसको, आज दूसरा वाला उसको लगना है, तीसरा वाला इसको लगना है, कोर्स करवा रहे। मुझे कहने लगे कि बड़ी बीमारियां आई भी आप भी अपने बकरे को लगा दें। मौजू कहीं और चला गया, लेकिन मैं जल्दी से इसको टॉपिक को मुकम्मल करके असल मौजू पर आता हूं। मुझे कहने लगे कि आप भी लगा दें, मैंने कहा भाई अब तक तो सेट चल रहा है, चलता रहेगा। उनके 4 बकरों में से 3 मर गए, 24 घंटे के वक्फे से, वैक्सीनेशन में थोड़ी सी उनसे ताखीर हो गई इसलिए मर गए टीका लगाने में। समझ में आ रही है बात? हालांकि बकरे बड़े ऊंचे खूबसूरत, हमारा बकरा उनके सामने एहसास कमतरी का शिकार होते होते वैसे ही लग रहा था कि कहीं मर ना जाए, कहीं मुख्तसर ना हो जाए। एक बकरा उनका बच गया, उसको वक्त पे टीका लगा दिया उन्होंने, वो बड़ी मुश्किल से बचा। महल्ले वालों ने मशवरा दिया कि आप अपने बकरे को यहां से निकाल लें, इनकी बीमारी इसको भी लग जाएगी, क्योंकि एक बीमार हुआ उसकी बीमारी दूसरे को लगी, वो दूसरा मरा, दूसरे की बीमारी तीसरे को, तीसरा मरा, चौथे को लगी, तो जल्दी जल्दी टीके ठीके ठोक ठाक के वो उसको बचा लिया। 3 के जनाजे उठे हैं 3 दिन में। एक जो बाद में बच गया मुझे नहीं पता वो फिर बचा ही रहा या किसी दिन टीका लगाना भूल गए होंगे, वो भी अगले दिन दारे फानी से कूच कर गया, लेकिन हमारा बकरा अल्हम्दुलिल्लाह बचा रहा। ये फर्क है देसी में और बोलो भाई फार्मी में।
समझ में आ रही है बात। मौजू तो डॉक्टरों का है, लेकिन हमारे हजरत भी बाज दफा तिब की बातें बताया करते थे, फरमाते थे ताकि कुछ बुनियादी उसूल है लोगों को पता चल जाए। मैं टीकों के खिलाफ नहीं हूं, आप लगवाएं जो डॉक्टर, ये सब बातें डॉक्टरों की है भाई, ये इसमें डॉक्टर की हिदायत पर अमल करें, मुझसे ना पूछें आप। मैं तो अपना एक जाती अमल बता रहा हूं आपको, मेरी क्या थिंकिंग है, मेरी क्या सोच है, मेरा क्या नजरिया है, मुमकिन है ये तब्दील हो जाए बाद में, कोई कुरान हदीस तो है नहीं। तो खुद भी देसी बनने की कोशिश करें, खुलासा ये है, खुद भी बोले भाई देसी बने, अपने बच्चों को भी देसी बनाए। एक दफा बर्तानिया से कुछ लड़के आए, माशाल्लाह दीनदार थे, हमारे दारुल इफ्ता में मदरसे में जब हजरत मुफ्ती रशीद अहमद साहब रहमतुल्लाह ताला का जो मदरसा था, बड़े ऊंचे ऊंचे कद उनके और बड़े चौड़े सीने माशाल्लाह बड़े खूबसूरत। हमारे हजरत का जो पहरेदार था वो पठान था, उसका कद इतना ऊंचा भी नहीं और था भी जरा दुबला। तो हमने उन बरतानिया के जो लड़के थे, हमने उनसे दोस्ती हो गई, हमने उनसे कहा माशाल्लाह आपकी सेहत कुव्वत ताकत काबिल रश्क है। तो उन्होंने मुझे बुलाया और उस पठान पहरेदार को भी बुलाया, वो जो छोटे कद का और दुबला सा, कहा कि इसकी रान पकड़ के देखो, ये जो रान है ना ये पकड़ो और हमारी रान भी पकड़ के देखो, इन रान पे गोश्त होता है ना। तो मैंने पकड़ा यूं दबाया तो बिल्कुल ऐसे जैसे हवा भरी हुई है, ऐसे दबाया वो बड़े आराम से, और कहा कि इसकी भी दबा के देखो, जब दबाया तो वो पत्थर, वो क्या थी, उन्होंने कहा ये कम बहुत छोटा हो गए ना ये हमसे ज्यादा ताकतवर है, जान इसमें। फिर मुझे अंदाजा भी हुआ बर्तानिया में बहुत से ताकतवर लोग भी रहते हैं, कोई बर्तानिया वालों मुसलमानों का मजाक उड़ाना मकसद नहीं है, लेकिन पठान बहरहाल पठान है, रोटी खा के जवान हुआ है, सीरीलैक के डब्बे उसने देखे भी नहीं बचपन में, ये सीरीलैक क्या होता है, उनकी माओं को पता ही नहीं है सीरीलैक क्या होता है, फौजी दलिया क्या होता है। हमने देखा है पठानों को कि माँ बच्चे को दूध पिलाती है, उसके बाद ठोस गिजाओं में जब आती है तो रोटी पकड़ा देती है उसके हाथ, डायरेक्ट रोटी पे, दरमियान के जो मराहिल है ना सीरीलैक, फिर केले का पानी में मिला के फिर उसको बिस्कुट को यूं महलूल बना के, ये चीजें नहीं जानते, डायरेक्ट रोटी, बच्चा रोटी को पहले चूसता चूसता है, फिर आहिस्ता आहिस्ता, फिर बाद दफा ऐसे भी करते हैं कि एक हड्डी, जैसे खाना खा रहे हैं तो एक हड्डी पकड़ा दी बच्चे को, वो हड्डी ही को चूसता रहता है, चर्बी को चूसता रहेगा, इससे उसे चर्बी खाने की आदत भी पड़ती है, समझ रहे हैं, हमारे बच्चों को चर्बी के नाम से उल्टी आ जाती है। हमारे बच्चों को जब गोश्त भी दिया जाता है ना तो उसको वॉशिंग मशीन में धो के उसकी चर्बी अलग करके बिल्कुल अंदर से रेशे निकाल के फिर उसमें से इतना पका पका के उसकी जो हीक खत्म करने के लिए उसके सारे प्रोटीन, और फिर उसको कबाब बना के दिया जाता है। कबाब तो पता है कि आपको, वो तो कबाब बन गया तो उसका उसके प्रोटीन का भी कबाब बन गया। तो वो मैंने खुद देखा है बच्चों को छीछड़े वाली बोटियां और चर्बी वाली पकड़ा देते हैं, वो उसी को चाटता रहता है सारा दिन, और फिर आहिस्ता आहिस्ता उसमें जो कैल्शियम पैदा होता है चर्बी की आदत, तभी फिर हमने उनको देखा है गोश्त जब खाते हैं तो चर्बी वाला खाते हैं वो। चर्बी तो चर्बी है भाई, चर्बी में कितनी ताकत है अगर इसका अंदाजा लगाना है तो। अंदाजा सेहत के लिए कैसी है, अल्लाह ने यहूदियों पर चर्बी को हराम करार दिया था उनके गुनाहों की सजा देने के लिए, तो पता चला कि चर्बी में कुछ है तभी तो सजा दी जा रही है। लेकिन फिर बता दूं, अपने डॉक्टर से पूछ के खाएं, ये नहीं खाएं कि मैं जिम्मेदार किसी चीज का नहीं हूं किसी चीज की जिम्मेदारी कबूल करने के लिए तैयार नहीं हूं मैं, तो डॉक्टर से पूछें आप, वो भी किसी से पूछ के खा रहा होगा कुछ जो खा रहा होगा। तो देसी जो है ना, देसी बच्चे को रोटी पकड़ा दिए तो बच्चा ताकतवर हो जाता है। खैर, तो मैं ऐसा कर रहा था कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया कि जो लोग मुझसे दुआ मांगने में तकब्बुर करते हैं अनकरीब उनको जहन्नम की आग में दाखिल करो। तो इंसान को बाज दफा दुआ के बगैर मंजिल मिल जाती है, उसकी मैं मिसाल दे रहा था। ये मंजिल इसलिए मिलती है
کہ بعض دفعہ دوست بھی آپ کو مٹھائی کھلاتا ہے اور بعض دفعہ دشمن بھی آپ کو مٹھائی کھلاتا ہے، لیکن دشمن جب مٹھائی کھلائے گا تو اس میں آپ کو ڈر لگا رہتا ہے کہ اس نے کوئی زہر ملا نہ دیا ہو، کوئی نقصان دہ چیز ملا نہ دی ہو۔ اللہ تعالیٰ نافرمان کو اس کی مرادیں بھی پوری کر دیتے ہیں مگر اس کی مرادیں پوری کر کے اس کو سکون اور اطمینان نہیں ملتا۔ قرآن مجید میں کتنے کافروں کے بارے میں ہے کہ ہم نے ان کو مال بھی دیا، اسباب بھی دیے، اولاد بھی دی، بہت ہم نے ان پر دنیا کی برکتیں نازل کی، مگر ان دنیا کی نعمتوں سے دھوکہ نہ کھاؤ۔ سنستدرجہم من حیث لا یعلمون، یہ بڑے عذاب میں ڈالنے کی تیاری کی جا رہی ہے۔ قارون کتنا بڑا نافرمان تھا مگر دنیا میں سب سے زیادہ دولت اگر کسی کو ملی ہے تو قارون کو ملی ہے۔ اس کو دولت دے دی اللہ نے مگر وہ دولت انجام کے لحاظ سے اس کے لیے وبال بنی ہے۔ اللہ کو راضی کیے بغیر بعض دفعہ حکومت مل جاتی ہے، بعض دفعہ دولت مل جاتی ہے، بعض دفعہ اولاد مل جاتی ہے، مگر یہ ساری کی ساری چیزیں انجام کے لحاظ سے، نتیجے کے لحاظ سے، رزلٹ کے لحاظ سے انسان کے لیے نقصان دہ ثابت ہوتی ہیں۔ اور جب اللہ کو راضی کر کے کوئی چیز حاصل کی جاتی ہے تو اس منزل کو پا لینے میں برکت ہوتی ہے اور اس میں جو اس کا مقصد تھا وہ مقصد علی وجہ الکمال حاصل ہوتا ہے، وہ مقصد حاصل ہوتا ہے۔ تھوڑی دولت اگر آئے اللہ کو راضی کر کے، اس تھوڑی میں برکت اور سکون ہوگا، اور ناراض کر کے اگر زیادہ بھی آئے گی تو وہ آدمی غریبوں سے بھی زیادہ بدتر زندگی گزارے گا۔ آج کتنے لوگ ہیں پیسہ، پیسے کی بھرمار ہے مگر پھر بھی روتے رہتے ہیں، خرچے پورے نہیں ہوتے۔ دولت میں برکت پیدا کرنا یہ کس کے بس میں ہے؟ بولو بھائی، اللہ کے بس۔ اور برکت چھین لینا یہ کس کے ہاتھ میں ہے؟ ایک انگریز نے ایک عالم سے پوچھا کہ آپ لوگ یہ برکت برکت کا لفظ بہت استعمال کرتے ہو، ایک آدمی کی تنخواہ 10,000 روپے ہے، آپ کہتے ہو اللہ اس میں برکت دے، کیا مطلب تنخواہ اتنی ہی رہے مگر اس میں برکت ہو جائے؟ تو جب یہ تنخواہ اتنی ہی رہے گی تو بڑھے گی تھوڑی، یہ برکت کیا مطلب ہے؟ تو عالم نے اچھی مثال دی، انہوں نے کہا بتاؤ کتیا کتنے بچے دیتی ہے سال میں؟ جی درجنوں دے دیتی ہے۔ کہا کبھی ریوڑ دیکھا کتوں کا؟ کتنے بچے پیدا ہوتے ہیں، مرنے کے بعد بھی بہت سے زندہ رہتے ہیں۔ اور گائے سال میں، میرا خیال ہے 2 سال میں ایک بچہ دیتی ہے، یہ سال میں ایک دیتی ہے، سال میں ایک دیتی ہے، مگر یہ جانور جو گائے بیل ہیں روزانہ کتنے کٹتے ہیں؟ کبھی مذبح خانوں میں جا کے دیکھیں، مذبح خانوں کو کیا کہتے ہیں آج کل؟ سلوٹر تو کہتے ہیں، اردو میں کیا کہتے ہیں؟ کمیلا، کمیلا۔ کبھی کمیلے میں جا کے دیکھیں کتنی جانور روزانہ کٹ رہے ہیں، اور بقرعید کے دنوں میں کتنے کٹتے ہیں۔ خود قصائی حیران ہے کہ اتنا جانور کہاں سے آتا ہے روزانہ۔ ریشو، پیدائش کا ریشو جانوروں کا بڑا نہیں ہے، گروتھ ریشو بڑا نہیں ہے، گروتھ ریشو اتنا ہی ہے۔ پہلے بھی 2,000 سال پہلے بھی گائے سال میں ایک ہی بچہ دیتی تھی، اب بھی سال میں ایک بچہ دے رہی ہے۔ آبادی بڑھتی چلی جا رہی ہے انسانوں کی، پہلے آبادی 10 کروڑ تھی، آج 6 ارب آبادی ہو چکی ہے، لیکن سب کی خوراک جانور پوری کر رہا ہے، سب کو گوشت وافر مقدار میں مل رہا ہے۔ اس کو برکت کہتے ہیں کہ جہاں انسان کی عقل عاجز آ جائے، تھوڑے میں اللہ انسان کی ساری ضرورتیں پوری کر دے، اور بہت کچھ ہو، پٹوا بھرا ہوا ہے، جیب بھری ہوئی ہے، پرس بھرا ہوا ہے، مگر پھر بھی رو رہا ہے دنیا کے سامنے، ہائے یہ بھی ضرورت، ہائے یہ بھی ضرورت۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ اللہ نے اس کے مال سے برکت کو چھین لیا ہے۔ دل بھی تنگ کر دیتے ہیں اللہ تعالیٰ۔ پھر تو آپ اگر دعا مانگ کے اور اللہ کے حکم کے مطابق کسی چیز کو حاصل کرو گے تو اللہ اس میں برکت رکھے گا۔ اور میں بار بار عرض کرتا ہوں کہ دعا مانگنے کے بعد اگر قبول نہ ہو تو یہ نہ سمجھا جائے کہ قبول نہیں ہو رہی، ہو رہی ہے۔ اللہ کی حکمت ہے، اللہ کی مصلحت ہے کہ بعض دفعہ اللہ وہ چیز نہیں دیتے، اس کا آلٹرنیٹ، اس کا متبادل دوسری چیز عطا کر دیتے ہیں۔
इसलिए दुआ से कभी मायूस नहीं होना चाहिए, कभी दुआ मांगने से थकना नहीं चाहिए। हजरत याकूब अलैहि सलातु वस्सलाम के बारे में आता है कि इतनी दुआएं मांगा करते थे। देखो बच्चा बिछड़ गया बचपन में, मायूस हो जाना चाहिए ना कि खत्म, अब क्या नहीं मिल सकता। लेकिन हजरत याकूब को उम्मीद थी कि अल्लाह मेरी खानदान में, मेरी नस्ल में नबूवत को जारी करेगा। इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो मेरे दादा थे, इब्राहिम से अल्लाह ने वादा किया है कि आपकी नस्ल में नबूवत को जारी करूंगा। तो अगर मेरा बेटा यूसुफ खत्म हो गया, दुनिया से चला गया, तो मेरी तो नस्ल में नबूवत जारी नहीं हो सकती। इसलिए हजरत यूसुफ से बेपनाह मोहब्बत थी। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम को हजरत यूसुफ से जो बेपनाह मोहब्बत थी, उसकी वजह दुनिया नहीं थी कि बेटा है बड़े होकर कमा के खिलाएगा मुझे, ये वजह नहीं थी। वजह यह थी कि ये मेरा दीनी एतबार से वाली वारिस बनेगा, दीनी एतबार से। इसी वजह से हजरत याकूब को बेटे के बिछड़ने का गम, भाइयों ने कुएं में फेंका, हसद में, जेलिसी में, कि बाप से, बाप की तवज्जो इसकी तरफ ज्यादा है, बाप की तवज्जो हमारी तरफ ज्यादा हो जाए। कुएं में फेंक कर आए और झूठी कमीज पे झूठा खून लेकर वालिद के पास आए, या अबाना इन्ना जहबना, हम गए नस्तबिकु, रेस लगाने लगे, दौड़ लगाने लगे खेलकूद में, वतरकना यूसुफ आइंदा मताइना, यूसुफ को हमने अपने जो हम सामान वहां रखा था जंगल में उसके पास पहरेदारी के लिए बिठाया, फअकलहु ज़िब, एक भेड़ी आकर यूसुफ को खा लिया, वजाउ आला कमीसिही बिदमिन कदिब, झूठा खून लगाकर और रोते हुए, वजाउ अबाहुम इशाई यबकून, रोते हुए रात को बाप के सामने आ रहे हैं, रोते हुए कि हाय ये हो गया, हाय भेड़िया खा गया बेटे को। हकीकत में भेड़िए ने नहीं खाया, कुएं में फेंक दिया ताकि जब कोई मुसाफिर आए तो इस बच्चे को निकाल के अपने साथ ले जाए किसी दूसरे मुल्क, गुलाम बना ले इसको, यहां से अलग, यहां से चला जाए। قال بل سولت لكم انفسكم امرا, इससे एक बात पता चलती है कि झूठ मूठ रोना ये भी इंसान के बस में है। नंबर दो, रोना सदाकत की दलील नहीं है। समझ में आ रही है बात की नहीं आ रही? आज लोग बड़े मुताबु रो रो की कहानी सुना रहा है, यार सच्चा होगा, रो भी रहा था भाई। पैगंबर के बेटे झूठ मूठ रो रो के अब्बा को कहानी सुना रहे हैं। हजरत शुरेह, काजी शुरेह जो थे, काजी शुरेह, हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने इनको जज बनाया था, काजी बनाया था, बहुत बड़े ताबईन हैं ये। हजरत उमर के दौरे हुकूमत में जो जज होगा तो उसकी क्या हैसियत होगी। तो काजी शुरेह अदालत में बैठे थे, एक औरत आई अपने शोहर का जुल्म व सितम बयान करने लगी रोते हुए, बड़ी रो रही, हाय मेरे मियां ने ये कर दिया, हाय मेरा मियां ऐसा, हाय मेरे मियां, इतना रोई कि उनके पास एक बुजुर्ग बैठे हुए थे, उन्होंने कहा है काजी शुरे ये औरत बड़ी मजलूम है, इसके शोहर को इबरतनाक सजा दे। ये वाक्य बड़ा दिलचस्प है, सुने इसको, आप भी फिट करें इसको आजकल के हालात। मेरे बयान खवातीन नहीं सुनती आमतौर पर, इन्हीं वजह से बहुत कम खवातीन है जो फेसबुक पे जो है ना, जो क्लिप जब शाया होते हैं तो सुनती है। यानी आमतौर पर उलमा के बयानात में 50% मर्द हैं तो 50% खवातीन है जो उनके पेज को लाइक करने वाली। मुझे किसी ने बताया आपका जो फेसबुक पे ना उस पर 8% खवातीन है जिन्होंने लाइक किया है, वो भी वो बूढ़ी बूढ़ी खवातीन। हमने कहा मैं क्या करूं भाई, उन्होंने कहा कुछ खवातीन के हुकूक पर बयान करें। कितने तो बयान कर दिए खवातीन के हकूक पर, तो कुछ खवातीन के ड्रामों पर भी तो बयान होना चाहिए, नहीं होना चाहिए? क्या ख्याल है? सारे हकूक हकूक थोड़ी। अल्लाह का शुक्र है इस्लाम ने जो खवातीन को हकूक दिए वो हमें मालूम भी है और हम बताते भी रहते हैं मुख्तलिफ मजालिस में। लेकिन ये भी तो पता है ना कि कुरान ने यह भी तो कहा इन कईदहुन्ना अज़ीम, खवातीन की जो तदबीर है ना, तदबीर चालें, ये बड़ी भयानक खतरनाक होती हैं। ये भी कुरान ने कहा है। कैसे होती हैं? हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को
बादशाह की बीवी ने बरगलाया कि मेरे साथ माज अल्लाह नकले कुफर जिना करो। हजरत यूसुफ हाथ जोड़ के खड़े हो गए, माज अल्लाह, अल्लाह की पना, इन्नहु रब्बी अहसना मसवाया, मेरे रब ने मुझे ऐसा ठिकाना दिया उस खुदा की, कैसे नाफरमानी करूं मैं। भागे, वस्तबकल बाप, दरवाजे की तरफ भागे जान बचाने के लिए। जैसे ही दरवाजा खुला है बादशाह सामने खड़ा हुआ। बादशाह हैरान कि ये क्या आपस में दिंगा मस्ती और ये क्या हो रहा है, जैसे लोग कहते हैं इस तरह के अल्फाज, ये क्या हो रहा है। अभी यूसुफ बेचारे कुछ, वो तो मर थे ना, कुछ सोच के बोलेंगे क्या कहानी बताऊं, कैसे कहां से शुरू करूं। बेगम ने फौरन कह दिया, ये नहीं कहा कि ये मेरे पीछे भाग रहा था, ना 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 ना, ये नहीं कहा। कहने लगी, मा जज़ाउ मन अरादा बि अहलिका सूअन, बताओ जो आपकी बीवी के साथ बुराई का इरादा करे उसका बदला क्या होना चाहिए, क्या सजा होनी चाहिए उसकी। इसको समझते ही होशियारी, ये नहीं कहा कि ये मेरे साथ बुराई का इरादा कर रहे थे। अगर यूं कहती तो हजरत यूसुफ कहते, नहीं ये कर रही थी, मैं नहीं था, मैं सच्चा हूं। बल्कि ये तो टॉपिक ही गलत है कि ये बुराई का इरादा कर रहे थे नहीं कर रहे थे, ये तो बात ही नहीं। ये बताओ जो कर रहा था तुम्हारी बीवी के साथ बुराई का इरादा है बादशाह, उसकी सजा बताओ। इस टॉपिक में नहीं पढ़ो कि ये कर रहे थे वो कर रहे थे, ये तो पक्की ढक्की बात है, यही कर रहे थे। ये मर्द है, मैं औरत हूं, मर्द औरतों को वरगलाते हैं, औरत थोड़ी मर्द को वरगलाती है। नहीं आ रही मेरे ख्याल, इंग्लिश में समझाना पड़ेगा दोबारा से। सब खवातीन की बात नहीं कर रहा मैं, कहीं आप अपनी अपनी बीवियों से बदगुमान ना हो जाएं, सबकी बात नहीं कर रहा मैं। अक्सर बताता हूं उन खवातीन की जो बयान नहीं सुनेंगी इंटरनेट पर सबकी बात नहीं। यूसुफ अलैहिस्सलाम बेचारे खड़े देख रहे हैं, ये क्या हो गया भाई, अभी तो यानी ये तो बात ही नहीं कर रही के तोहमत यानी बुराई का इरादा किसने किया, बल्कि इसने तो डायरेक्ट यहां से शोहर से बात कर रही है कि इनकी सजा बताएं, जेल में भिजवाएं या कोड़े लगवाएं इनको, ये बताएं। तो ऐसे अंदाज का इंसान पे नफसियाती असर होता है, सामने वाला समझता है कि मेरी बीवी सच कह रही है, और वो बंदा भी आदमी भी है, वो मर्द भी है, तो औरत जब मर्द पे तोहमत लगाती है तो लोग औरत की बात का यकीन करते हैं। यूसुफ अलैहिस्सलाम जब होश में आए तो हजरत यूसुफ ने अपनी सफाई बयान की, ही अरावदतनी अन नफसी, इसने मुझे वरगलाया है। हजरत यूसुफ बेचारे बदनाम हो जाते अगर उन्हीं की कौम में से एक नौजवान, एक लड़का गवाही न देता। उसने कहा कि देख लो यूसुफ की कमीज और कुर्ता कहां से फटा हुआ है, देखा तो पीछे से कुर्ता फटा हुआ था, ये इसकी अलामत थी कि ये आगे भाग रहे थे और वो पीछे से कुर्ता पकड़ के खींच रही थी, इससे हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का सच्चा होना साबित हुआ। अगर ये ना होता तो फिर अल्लाह बरात बयान करते तो ठीक करते, वरना क्या, एक शरीफ और इज्जतदार आदमी खामखा में बदनाम हो जाता। फिर परेशानी हुई, बादशाह ने कहा कि अब अगर यूसुफ को मैंने जेल में नहीं डाला तो लोग कहेंगे कि बादशाह की बीवी ही का कसूर है, तभी तो यूसुफ को वही प्रोटोकॉल दिया जा रहा है, वही इज्जत दी जा रही है जो पहले दी जा रही थी, लिहाजा अब आना का मसला बन गया, फिर भी जेल में डाल दिया ताकि लोग ये समझे कि कसूर किसका है, इन्हीं, इसी को तो कुरान ने कहा, इन्ना कैदकुन अज़ीम, तुम्हारी तदबीर बड़ी सख्त होती है। किसके बारे में अल्लाह ने फरमाया ये, बोलो भाई, औरत के बारे में, बड़ी सख्त चालें होती है। अच्छे भले आदमी को दो मिनट में, फिर बता दूं सबकी बात नहीं कर रहा तो वो काजी शुरे की अदालत में एक औरत रोती हुई आई, हाय मेरा मियां ऐसा, हाय मेरा मियां यूं, हाय मेरा मियां यूं। तो जिसको तजर्बा नहीं होता ना खवातीन के रोने धोने का, वो भी रोना शुरू कर देता है, यार ये तो बड़ी मजलूम औरत, हम तो इसके मियां को इतना नेक समझते थे, ये क्या निकली, इसका मियां क्या निकला। तो काजी शुरे काजी थे, आलिम थे और तजर्बेकार भी थे, तो एक बुजुर्ग बैठे हुए उन्होंने कहा कि इसके इसके मियां को पकड़े, उसको कोड़े लगाएं, ये बड़ी मजलूम है। तो काजी शुरे ने कहा कि किसी का रोना ये बरहक होने की दलील नहीं है, रोते हुए अपना केस बयान करना, मुद्दा बयान करना इसकी दलील नहीं है कि बरहक है। फिर कुरान की यही आयत पड़ी, वजा उबाह यूसुफ के
याकूब के बेटे भी रोते हुए आए थे अपने बाप के सामने कि अब्बा हमारा बच्चा हमारा भाई दुनिया से चला गया, हालांकि खुद ही कुएं में फेंक के आ रहे हैं उसे। बाज दफा खुद काम करो फिर इतना रो, ये तो बड़ी मशहूर मिसालें हैं इसकी। खुद बंदा मारो फिर उसके जनाजे पर सबसे ज्यादा रो बैठ के। आजकल तो मैं कहता हूं जो जनाजे पे सबसे ज्यादा रो रहा है ना, मुझे तो सबसे पहले उसी पे शुबा होता है। हालात ऐसे चल रहे हैं आजकल, जो सबसे किसी के जनाजे पे जो सबसे ज्यादा रो रहा हो ना, सबसे पहले उसके खिलाफ FIR कटवाओ, बोलो ये इस पे सबसे पहले शुबा हो रहा है, इतना क्यों रो रहा है? हम तो नॉर्मल तरीके से, ये बहुत ज्यादा रो रहा है। ऐसा ना हो ये कहीं आप कटवाई दे, बात कर रहा हूं मैं। रोना दलील सदाकत नहीं। तो याकूब अलैहिस्सलाम का बेटा बिछड़ गया, याकूब अलैहिस्सलाम सारी जिंदगी दुआएं मांगते रहे उसके लिए, मायूस नहीं हुए, यहां तक के बुढ़ापे में बेटे को याद करते करते आंखों की बिनाई चली गई। और दुआ कबूल कैसे हो रही है? दूसरा बेटा भी बिछड़ गया थोड़े दिनों में। हम और आप होते हम कहते हैं अल्लाह दुआएं मांग रहे हैं पहला मिल जाए, ये कैसी कबूलियत है कि तूने दूसरा भी छीन लिया, हमारा ईमान कितना खतरे में पड़ जाता। दूसरा बेटा भी बिछड़ गया बिन्यामीन, लेकिन चूंकि दुआएं मांगी जा रही हैं, यकीन है कि मेरा अल्लाह इन दुआओं को जाया नहीं करेगा। अब असबाब सारे नाकामी के पैदा हो रहे हैं, बजाय पहला मिलने के दूसरा बेटा जो यूसुफ के बाद सबसे ज्यादा महबूब था वो भी छीन लिया जाता है, मगर मायूस नहीं हो रहे, रोते रोते आंखों की बिनाई चली गई। तो आपके आल औलाद आपसे कह रही है, आपकी बेटियां आपकी अजवाज आपके रिश्तेदार आपसे कह रहे हैं, तल्लाहि तफ्तु तज़कुरु यूसुफ हत्ता तकून हरजन औ तकून मिनल हालिकीन। खुदा की कसम आप अभी तक यूसुफ को भूले नहीं हो और अल्लाह से दुआएं मांग रहे हो, ऐसा ना हो इसमें आपकी जान ही चली जाए। तो जवाब में क्या फरमाया? ये नहीं कहा कि मांग मांग के थक गया हूं मगर अल्लाह कबूल नहीं करता, ना ना ना, फरमाया इन्नी अअलमु मिनल्लाहि मा ला तअलमून, मैं अल्लाह के बारे में वो कुछ जानता हूं जो तुम नहीं जानते। मुझे अल्लाह की कुदरत अल्लाह की सिफात अल्लाह की हिकमतों का इल्म है कि वो अपने बंदों को रुस्वा और जाया नहीं करता। तुम्हें ये इल्म नहीं है जो इल्म अल्लाह ने मुझे दिया है। और फरमाया इन्नमा अश्कु बसी व हुज़्नी इलल्लाह, मैं अपना गम तुम्हारे सामने बयान नहीं कर रहा बल्कि किसके सामने बयान कर रहा हूं? अल्लाह के सामने। इससे पता चला कि जब कोई मुसीबत हो तो अल्लाह ये नहीं चाहते कि इंसान इंसानों के सामने रोता पीटता रहे, ये भी इंसान की फितरत है, दूसरों के सामने गम बयान करना अपने गम को शेयर करना दूसरों के साथ बुरी बात नहीं है, लेकिन इसमें भी एतदाल होना चाहिए। असल शिकवा किससे होना चाहिए, असल गम किसके सामने बयान करना चाहिए? अल्लाह के सामने। आज अल्लाह से बयान नहीं करता, पूरी दुनिया में हर एक के सामने रोता रहता है, बैठ पीठ दर्द, हाय ये हो गया, हाय यूं हो गया, हाय यूं हो गया। जिसके सामने बयान करना चाहिए उसके सामने बयान नहीं करता, क्योंकि इसको ये यकीन ही नहीं है कि वो ही मुसीबत दूर कर सकता है, लोगों पर नजर है कि ये कर सकते हैं दूर। याकूब अलैहिस्सलाम दुआओं से मायूस नहीं हुए और फिर अपने बेटों को कहा कि जाओ तलाश करो, ला तयअसु मिन रौहिल्लाह, बेटों को तलाश करो और अल्लाह की रहमत से मायूस मत हो। इन्नहु ला ययअसु मिन रौहिल्लाह इल्लल क़ौमुल काफिरून, अल्लाह की रहमत से काफिर तो मायूस हो सकता है, कोई मुसलमान अल्लाह की रहमत से मायूस नहीं हो सकता। जब बेटे की बिशारत की खबर आई है कि अल्लाह ने बेटा मिला भी दिया और मिस्र का बादशाह बना दिया है उसको, समझ में आ रही है बात कि नहीं आ रही? मिस्र का बादशाह बना दिया है और बादशाह सलामत अपने वालिदैन को बुला रहे हैं। हजरत यूसुफ ने अपने भाइयों को कमीज दी कि ले जाके मेरे वालिद की आंखों पे डालो, फरतद्दा बसीरा, उनकी बिनाई वापस लौट आएगी। और खुशखबरी दे तो कि यूसुफ मिल भी गया है और अल्लाह ने उसको मिस्र का बादशाह बना दिया है। और दलील में अपनी कमीज दे दी, कमीज, ताकि यकीन आ जाए कि ये वाकई मेरी खबर है। हजरत यूसुफ की, हजरत याकूब की आंखों पे जब वो कमीज डाली गई और निगाह वापस आई तो हजरत याकूब ने अपने खानदान को जमा करके फरमाया, अलम अकुल लकुम,
الم اقل لكم کیا میں نے تم سے کہا نہیں تھا انی اعلم من اللہ ما لا تعلمون میں اللہ کے بارے میں وہ کچھ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے. آج انسان دنیا کی ہر چیز جانتا ہے سوائے اللہ کی صفات کے, اللہ کو نہیں جانتا. بیٹوں نے کیا کہا, یا ابا نستغفر لنا, جن بیٹوں نے کنویں میں پھینکا تھا ڈالا تھا, وہ کہنے لگے اے ہمارے والد ہم سے غلطی ہو گئی. اے ہمارے والد ہم نے کتنی تدبیر کی اس بھائی کو نیچا کرنے کی, مگر جس کو اللہ اونچا مقام دینا چاہے اسے کوئی رسوا نہیں کر سکتا. ندامت, غلطی کا احساس, کہنے لگے یا ابا نستغفر لنا ذنوبنا, ہمارے گناہوں کی اللہ سے معافی مانگیے. اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ دعا خود بھی کرنی چاہیے اور اپنے بڑوں سے دعا کی درخواست بھی, بولو بھائی, کرنی چاہیے. اپنے باپ سے کہہ رہے ہیں, والد سے, کہ ہمارے لیے اللہ سے استغفار کیجئے. یہ بھی دعا ہے. یعقوب علیہ السلام نے کیا فرمایا, سوف استغفر لکم, عن قریب میں تمہارے لیے اپنے رب سے دعا مانگوں گا. علماء نے یہاں لکھا ہے کہ عن قریب کا لفظ کیوں, اسی وقت کیوں نہیں مانگ لی, عن قریب مانگوں گا. اس کا جواب مفسرین نے دیا ہے کہ حضرت یعقوب کا خیال یہ تھا کہ ایسے وقت میں مانگوں گا جس وقت دعائیں زیادہ قبول ہوتی ہیں, اور وہ وقت ہے تہجد کا وقت. رات کو جب اٹھوں گا تہجد پڑھنے کے لیے تو جہاں اپنے لیے مانگتا ہوں تمہارے لیے بھی اللہ سے, بولو بھائی. آج مسلمان کی زندگی میں تعویذ ہیں, وظیفے ہیں, جھاڑ پھونک ہے, یہ عمل نہیں ہے پیغمبروں کا. پیغمبروں کا یہ عمل نہیں ہے. آج بعض کتابوں میں ہے کہ یعقوب علیہ السلام اللہ سے اتنی دعائیں مانگتے تھے سجدے میں جا کے کہ آپ کے گھٹنوں میں کالے نشان پڑ گئے تھے. پیشانی تو کالی ہوتی ہے جب کثرت سے سجدہ کرتا ہے انسان, لیکن گھٹنے سخت ہو جائیں اور یہ کوہنیاں سخت ہو جائیں, یہ جب ہوتا ہے جب بہت زیادہ کثرت سے اللہ کے سامنے جھکتا ہے کوئی انسان. تو میرے بھائی, جس شخص کو دعا کی کثرت کی توفیق مل گئی, دعا کی کثرت کی توفیق مل گئی, تو سمجھ لو کہ اس کا بیڑا پار ہو گیا. یہ ناکامی کا منہ نہیں دیکھے گا کبھی بھی. اگر اس کو ناکامی نظر آ بھی رہی ہے, وقتی ہے, عارضی ہے, اس ناکامی میں بہت بڑی کامیابیاں پوشیدہ ہیں. اور جس کو دعا کی توفیق نہیں مل رہی, اس کو اگر کامیابیاں نظر آ بھی رہی ہیں, تو ان کامیابیوں کے اندر بہت بڑی ناکامی چھپی ہوئی ہے. میں نے پچھلے درس میں عرض کیا تھا کہ میں کچھ وہ دعائیں بتاؤں گا جن کا اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم دیا ہے. آج ارادہ یہ تھا کہ احادیث میں بہت ساری جو دعائیں نبی نے سکھائی ہیں, وہ دعاؤں ان میں بڑی جامعیت ہے, ان میں بڑی جان ہے, ان دعاؤں کے الفاظ میں بڑی چاشنی ہے, بڑی مٹھاس ہے. لیکن وقت, وہی بات ہے نا, تمنا مختصر سی ہے مگر تمہید طولانی, تمہید میں ہی وقت پورا ہو جاتا ہے. تو اب کیا کریں, کوشش ہوتی ہے کہ کریں گے, لیکن وہ جو تمہید ہوتی ہے اسی میں بات پوری ہو جاتی ہے. لیکن اللہ سے دعا یہ ہوتی ہے کہ جو بات لوگوں کے لیے زیادہ سے زیادہ مفید ہو اللہ وہی بات زبان سے کہلواتے ہیں. تو جو بات بھی ہو جاتی ہے اسی بھی اللہ کا شکر ادا کیا کریں. کیا خیال ہے؟ تو کیونکہ آپ کو باہر کی دنیا میں یہ چیزیں سننے کو نہیں ملیں گی. باہر کی دنیا بس دولت, پیسہ, عزت, شہرت, حکومت. دولت, عزت, شہرت, حکومت, یہ چار چیزیں ہیں آج کے انسان. اسلام کے بنیادی ارکان پانچ ہیں نا, ایک کا تعلق تو عقیدے سے, کلمہ توحید, باقی چار چیزوں کا عمل سے تعلق ہے, نماز, زکوٰۃ, روزہ اور حج. تو آج کا جو مسلمان ہے نا, اس کی زندگی کے بھی پانچ ارکان ہیں. ایک کا تعلق نظریے سے, نظریہ یہ کہ بس اس دنیا کو کامیاب جس نے بنا لیا تو وہ کامیاب ہے. اور چار چیزوں کا تعلق عمل سے, دولت کا حصول, عزت کا حصول, حکومت کا حصول اور عزت کا حصول اور شہرت کا حصول. بس یہ چار چیزیں ہیں اس کی زندگی, یہیں سے شروع ہوتا ہے, یہیں سے ختم ہوتا ہے.
और मीडिया पे यही दिखाया जा रहा है, फला कितना मशहूर, उसका इंटरव्यू लिया जा रहा है। तो आप कहते हैं मैं मशहूर नहीं हूं, मेरा तो कोई भी इंटरव्यू नहीं लेता, तो मैं भी ऐसा ही मशहूर क्यों ना हो जाऊं, मैं भी चौके छक्के लगाया करूं इस तरीके से, कल मैं भी टीवी में आ जाऊं। हर आदमी मशहूर हो रहा है, हर आदमी। तो ये शोहरत की कहीं शौक है, इसमें कामयाबी नहीं है, कामयाबी नहीं है। हमारे बुजुर्गों की आप जिंदगी उठा के देखें, हजरत मौलाना कासिम नानूती रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि अगर मेरे पास इल्म की चार बातें ना होती, ये तो इल्म है जिसने मुझे मशहूर कर दिया, अगर मेरे पास इल्म की चार बातें, इतने बड़े अल्लामे मगर अपने इल्म को क्या कह रहे हैं, चार बातें, उसको मान भी नहीं रहे कि मैं आलिम हूं, कह रहे हैं अगर इल्म की चार बातें मेरे पास ना होती तो कासिम दुनिया में आया और दुनिया से चला गया ये भी दुनिया को पता ना चलता, इतनी गुमनामी की जिंदगी गुजारता। इसलिए कि मखलूक के सामने शोहरत हासिल करके क्या करना है, जाना किसके पास है, ये कब्र में जाती है मखलूक साथ में। आज मखलूक जिसको इज्जत दे रही है उसके साथ कब्र में जाएगी। जुनेद जमशेद का तो नाम आपने सुना होगा ना, जिसको अल्लाह ने तौबा की तौफीक दी, उसका इंटरव्यू मैंने पढ़ा कि मुझे हिदायत कैसे मिली। उसकी हिदायत का जाहिरी सबब तो हजरत मौलाना तारिक जमील साहब बने, अल्लाह ताला उनकी उम्र बरकत दे, लेकिन कुछ और भी असबाब होते हैं हिदायत के। तो कहने लगा कि मैं एक दफा क्लब गया डांस के लिए, गाना के लिए, गाने गाने के लिए। तो एक गुलूकार, एक सिंगर स्टेज पे गाना गा रहा था जो एजेड हो चुका था, जरा बूढ़ा हो चुका था, अपने जमाने में कह रहे वो बड़ा मकबूल था जब जवान था। तो लोग उसका गाना शौक से नहीं सुन रहे थे और किसी ने कहा कि यार इस बुढ़े को उतारो, कोई दूसरा लेकर आओ। तो कहने लगा कि एकदम मेरे दिल पे बिजली गिरी कि एक वक्त मेरे साथ भी ये सलूक करेगी। आज जो मैं स्टेज पे गाता हूं और लोग दाद देते हैं और मरते हैं मेरे नाम पे, मेरी आवाज पे, हमेशा ऐसा नहीं रहेगा। थोड़े दिनों में मैं भी जब गाऊंगा तो लोग कहेंगे जुनेद बुढ़ा हो गया है, इसको यहां से हटाओ। तो ये दुनिया ऐसी बेवफा है मेरे भाई, नहीं आ रही बात समझ में। ये जो लड़कियां लड़कों पे जान देती है ना, आजकल लोग कहते हैं कि सच्चा इश्क, सच्चा बच्चा नहीं होता, ये इंडियन फिल्मों से आया ये सच्चा इश्क, वरना हकीकत में ये सिर्फ फिल्मों की हद तक होता है, हकीकत में सच्चा इश्क नहीं होता। सच्ची मोहब्बत माँ बाप से होती है, बीवी से होती है, औलाद से होती है, गर्लफ्रेंड से सच्ची मोहब्बत नहीं होती, ना बॉयफ्रेंड से गर्लफ्रेंड को सच्ची मोहब्बत होती है। ये मोहब्बत कैसी होती है, मैं आपको एक वाकया सुना देता हूं। वो एक लड़की का बॉयफ्रेंड था तो कहने लगा कि मेरे पास मेरे दोस्त जैसा, मेरे दोस्त आसिफ उस जैसी गाड़ी तो नहीं, लेकिन अपनी पलकों पे बिठा के मैं तुम्हें घुमा सकता हूं। गरीब आदमी था बेचारा, अब डायलॉग तो मारने, मेरे पास मेरे दोस्त आसिफ जैसा है, दोनों गर्लफ्रेंड और बॉयफ्रेंड, बड़ी मोहब्बत है, वो इसकी आशिक, ये उसका माशूक, ये उसका आशिक और वो ये उसकी माशूका, बड़ी मोहब्बत, लेकिन आज राज फाश हो रहा है कि मेरी जेब में पैसे नहीं है। समझ आती है ना बात, राज आज फाश हो रहा है कि डरते डरते, लेकिन उसका एक तरीका ताकि ये बिदक के भाग ना जाए। अब पता आएगा कि मेरे पास ना गुटके के पैसे, ना पान के पैसे, ना इजी लोड के पैसे, ना गाड़ी है, ना कार है, तो फिर भाग ना जाए। तो हर बात को बयान करने का एक तरीका होता है। कहने लगा देखो मेरे पास मेरे दोस्त आसिफ की तरह गाड़ी तो नहीं, मगर अपनी पलकों को बिठा के तुम्हें घुमा सकता हूं। मेरे पास मेरे दोस्त आसिफ जैसा बंगला तो नहीं, लेकिन अपने दिल में तुम्हें घर दे सकता हूं मैं। समझ में आ रही है बात, आप लोग भी इस किस्म की बातें किया करें। मेरे पास मेरे दोस्त आसिफ जैसा बंगला तो नहीं, लेकिन अपने दिल में तुम्हें बिठा सकता हूं। इस तरह की बातें कि मेरे पास ये तो नहीं मगर मैं यूं कर सकता हूं, मेरे पास ये तो नहीं पलकों पे घुमा सकता हूं, सितारों की सैर करा सकता हूं, मेरे पास उस जैसा हवाई जहाज तो नहीं, लेकिन मैं आसमान से तारे तोड़ के ला सकता हूं। और तुम्हें क्या चाहिए, और क्या चाहिए, जब इतना कुछ कर सकता हूं और क्या चाहिए। उसने कहा आसिफ का मोबाइल नंबर चाहिए, अपना नंबर ये पकड़ो, जिसके पास इतनी चीजें हैं उसका नंबर चाहिए। ये है आज का इश्क, समझ रहे हो, समझ में नहीं आ रही बात। मर्द लड़की के हुस्न पे मर रहा है, उसमें अगर हुस्न खत्म हो गया, फिर जो बातें कर रहा था ना मैं तुम्हारे लिए आसमान के तारे तोड़ के ला सकता हूं, उसको अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे लकवा हो जाए आपकी महबूबा को, दाएं बाएं कोई मुंह की सेटिंग थोड़ी बहुत आउट हो गई या फालिज हो गया, दाएं थोड़ी सी कनेक्शन स्क्रू के जो है ना डीले हो गए थोड़े से, अब देखें कैसी बात करेगा। मैं ये कर सकता हूं यार भाई, जान छोड़ बीबी, जान छोड़ जान, और अल्लाह न करे आपको लकवा हो गया
या आपके पास दौलत थी, आप एकदम पान गुटके से भी गए, फिर देखें वो मोहब्बत की बातें क्या हैं। माँ बाप से मोहब्बत होती है सच्ची, और माँ बाप को देखो, औलाद लकवे वाली हो फालिज वाली हो, बाप उसको कभी नहीं छोड़ता। तो बाप को छोड़ देती आज बेटी अपने बॉयफ्रेंड की खातिर। मेरे पास जब ऐसे फोन आते हैं ना, बाप राजी नहीं था और बेटी ने बाप का दिल दुखा के उससे शादी कर ली, खुदा की कसम खून खौलता है कि तू अपने बाप को छोड़कर जिसने सारी जिंदगी तुझे पाला पोसा जवान किया, सच्ची मोहब्बत करता है तेरी खातिर, रातों को जागता था बचपन में कैसे कंधे पे उठाए उठाए डॉक्टरों के पास बाप अपनी बेटियों को लेके घूमता है, और जब जरा दिमाग पे शहवत चढ़ी, भूत सवार हुआ शहवत का, बाप को नाराज करके बॉयफ्रेंड के साथ भाग गई और शादी कर ली उससे। ये मीडिया आपको बता रहा है कि मीडिया कह रहे हैं औरत को आजाद करो, हम कह रहे हैं औरत को बाप से और मां से आजाद ना करो। इस आजादी पे 100 लानतें भेजते हैं, हम 100 लानतें भेजते हैं ऐसी आजादी पे। ये मीडिया की आजादी है, इस्लाम की और खानदानी लोगों को ऐसी आजादी पसंद नहीं है। इंसान बनो इंसान, शहवत परस मत बनो। इसलिए मेरे भाई ये मोहब्बत जो है ना, मोहब्बत ये सच्ची बच्ची नहीं होती है, सिर्फ फिल्मों की बातें हैं। सच्ची मोहब्बत बीवी से भी इंसान को सच्ची मोहब्बत होती है, बीवी से इंसान की औलाद होती है, उसको पता है मेरे बच्चों की माँ है। तभी कितने लोग बीवियों के लिए आके दुआ मांग करवाते हैं, बीवी अस्पताल में पड़ी हुई मर रही, मौली साहब दुआ कर दे बच जाए। लतीफे तो बनाए हुए बहुत, लेकिन असल में जब प्रैक्टिकली गुजरता है ना इंसान, तो फिर इंसान बीवी के बचाने के लिए भी दुआएं मांगता है। लतीफे तो है कि अल्लाह करे मर जाइए, तो लतीफों की हद तक है, हकीकी दुनिया में ऐसा नहीं है। तो मेरे भाई जो असल बात थी, मैं बस खत्म करता हूं अपनी बात को, जिसको अल्लाह ने दुआओं की कसरत की तौफीक दे दी वो क्या हो गया, कामयाब। उसकी खताओं को भी अल्लाह दरगुजर करते हैं, उसकी गलतियों को भी अल्लाह दुरुस्त कर देते हैं दुआओं की बरकत से, क्योंकि दुआ में इंसान अल्लाह के सामने हाथ उठाता है, ए अल्लाह मुझसे नहीं होता आपसे होता है। तो जब मान लिया मुझसे नहीं हो रहा, मैं तो गलती कर रहा हूं, तो अल्लाह कहते हैं चल तू मुझे मेरे सामने, जैसे भिखारी आके क्या कहता है, मेरे पास नहीं आप दे दो तो बड़ी मेहरबानी, तो इंसान को तरस आता है भाई ले जाए। तो हम सब अल्लाह के भिखारी हैं, अंतुमुल फकारा इलल्लाह, ऐ लोगों तुम सब के सब अल्लाह के दर के फकीर हो। अल्लाह ताला हम सबको कसरत के साथ, इखलास के साथ, शरीयत के तरीके के मुताबिक दुआएं मांगने की तौफीक अता फरमाए।